नॉर्मल वॉल्केनो जो है वो आपको पता है रेड कलर का या फिर ऑरेंज कलर का निकलता है, लेकिन ये जो वॉल्केनो है इसके तो अलग ही मजे चल रहे हैं भाई, क्योंकि ये जो है वो ब्लू कलर का निकलता है। साइंटिस्ट ने बहुत ढूंढने की कोशिश की, उसके बाद उनको पता चला कि इसके अंदर सल्फर गैस है जो बाहर निकलती है और उसकी वजह से वो रिएक्शन होने के बाद में ये ब्लू कलर का बन जाता है। और ब्लू लावा भाई, मतलब हमारी जो पृथ्वी है वो भी एक रियल साईफाई शो आप कह सकते हैं। ऐसी और चीज़ों के लिए फटाफट सब्सक्राइब लाल वाला जो भी सफ़ेद वाला बटन है क्लिक कर देना भाई।